फील करते हैं। लीचॉन सिंह को भी अच्छा लग रहा था कि वह तुनान को इस तरह से छू पा रहा था, और वह मन में सोचता है, मैं इसे धक्का दे सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन फिर क्यों? इसके अंदर कुछ तो है जिससे मैं बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हूँ, और चाह कर भी वो अट्रैक्शन रोक नहीं पा रहा। और तुनान लीचॉन सिंह के ऊपर आ जाता है। लीचॉन सिंह, हमने सच में तुम्हें बहुत याद किया। और लीचॉन सिंह भी अपनी आंखें बंद कर लेता है, क्योंकि अब वो भी जानता था कि वो ये सब नहीं रोक सकता।